फिर इसका इलाज। इस सवाल का जवाब देना इज एज सेम एज वॉशिंग मशीन में बर्तन क्यों नहीं डाल सकते? एक पर्टिकुलर मशीन बनाई जाती है, उसकी इनपुट डिसाइड होती है पहले से। ये जो बना रहा है वो सोच के बना रहा है कि इसमें क्या डालूं, तो डाल दे तो वॉशिंग मशीन में बर्तन डाल दे। तो आज जाके ट्राई कीजिएगा और उससे पहले हेलमेट वगैरह पहन लेना, बिकॉज माता जी फिर छोड़ेंगी नहीं। ठीक है, बोले बेटा कौन सा क्रैश कोर्स ज्वाइन करके आया, तूने पूरी मशीन क्रैश कर दी।